इसका कंकर कंकर शंकर है, बिंदु बिंदु गंगा जल है। हम जिएंगे तो इसके लिए, मरेंगे तो इसके लिए। मुझ में वेदों की ऋचा बही, गीता का कर्म दिया मैंने। मुझ में मानस की मर्यादा है, रिश्तों का धर्म दिया मैंने। मैं रहा जूझता अन्याय से, हर युग का रहा विजेता मैं। मैं काल जयी हूँ कालों का, हर कल का रहा प्रणेता मैं। मैंने वसुधा को कुटुंब कहा, सबको सुख स्वस्थ का मंत्र दिया। मैं रहा शांति का अग्रदूत, मैंने पहला गणतंत्र दिया। जन मंगल लक्ष्य अटल मेरा, जग पल्लव संकल्प अचल मेरा। ज्ञान दिया विज्ञान दिया, मैंने अलौकिक ध्यान दिया। वह स्वयं जगत में देव हुआ, जिसने मुझको पहचान लिया। हम उस देश के नागरिक हैं, जिसका हजारों साल पुरानी संस्कृति से वास्ता था। हम उस देश के नागरिक हैं, जहां महात्मा गांधी, सरदार पटेल, तिलक, मौलाना आजाद, भगत सिंह जैसी शख्सियतों ने दिखाया आजादी का रास्ता था। हम उस देश के नागरिक हैं, जहां छत्रपति शिवाजी महाराज और सम्राट अशोक जैसा राजा था। हम उस देश के नागरिक हैं, जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया को पाया जाता था। हम उस देश के नागरिक हैं, जहां तब भी हर 50 मील पर रूप पहनावा मजहब बदल जाता था। हमारे यहाँ एक कहावत है, कोस कोस पर बदले पानी, चार कोस पर पानी। भारत की भावभूमि दुनिया के सामने एक मॉडल की तरह है, जहाँ जहाँ विविधता में एकता के सूत्र खोजे गए हैं। ये हिंद ये मेरा वतन, खुलूस प्यार का चमन। यहाँ के जर्रे जर्रे में है जिंदगी का बांकवन। अता यहाँ की हर रविश, वफा यहाँ का हर चरण, सदा बेफिजा बना रहेगा ये चमन। ये हिंद ये मेरा वतन, ये मेहमान नवाजियों में बेनजीर बेमिसाल, जवाब अपने आप है यहाँ का हर हुनर कमाल। ये हिंद ये मेरा वतन, खुलूस प्यार का चमन, यहाँ के जर्रे जर्रे में है जिंदगी का बागबन। Ladies and gentlemen, we welcome you to the 71st Republic Day celebrations. The dipping mercury levels in New Delhi are no damper for the pride, the palpable energy and enthusiasm in all of you who have braved the severe winter chill to participate in the nation's commemoration of the day that established it as a republic. 26 January 1950 is certainly an important day in Indian history, as it was on this day the Constitution of India came into force and India became a sovereign state, a totally republican nation. It was the first milestone in our march towards realizing the dreams of our nation in the aftermath of independence. It was the Constitution that gave expression to the goals, ideals and values that guided our freedom struggle. It laid the foundation of the structure of governance and committed to secure for all citizens justice, liberty and equality. Our honorable chief guest at this year's Republic Day celebrations is His Excellency Mr. Jair Messias Bolsonaro, President of the Federative Republic of Brazil. President Bolsonaro assumed the presidency of Brazil on 1st January 2019 as the 38th President of Brazil. President Bolsonaro was born at Campinas in the Brazilian state of Sao Paulo on 21st March 1955. Right from his childhood, President Bolsonaro wanted to serve his nation, which he did by enrolling in the military. In 1988, he joined politics and was elected as a councillor for the city of Rio de Janeiro. President Bolsonaro is also known for his efforts to promote right to self-defense and is a staunch congressional advocate of the fight against corruption. The Indian subcontinent, aptly designated so, is bounded by the mighty Himalayas on her north and massive seas and oceans on her east, west and south. In her 5,000 years of existence, the country has had a checkered history.
It has been the birthplace of the Indus Valley civilization, with highly developed and thriving city-states that were characterized by advanced urban planning, skillfully sculpted handicrafts, and a refined culture and language with its unique script. The mind was nurtured as our culture was enriched with the birth of four major religions, namely Hinduism, Jainism, Buddhism, and Sikhism, and the advent of other major world religions, namely Judaism, Christianity, Zoroastrianism, and Islam in the first millennium. The epics Ramayana and Mahabharata and the great philosophical treatises, Upanishads and Bhagavad Gita, have been our legacy to the world, as has been the numeral zero. Over the centuries, the country witnessed a number of invasions and the rise and fall of several empires, notably the Mauryas, Guptas, the Mughals, and finally the British, from which she gained her independence on 15th August 1947, through a by and large non-violent struggle led by Mahatma Gandhi, revered as Bapu, or Father of the Nation. The long-drawn struggle for independence saw the sacrifice of thousands of Indians who faced tribulation, deprivation, incarceration and martyrdom, striving for our freedom. Incidentally, the Indian freedom movement struggle has few parallels in history and has been emulated by other countries and inspired people in their respective struggles. Having gained independence from the British rule, the country got down to the serious business of consolidation, led by Sardar Vallabhbhai Patel on one hand, and drafting of the constitution, chaired by Dr. B.R. Ambedkar on the other. The Constituent Assembly deliberated in sessions open to the public for 166 days, spread over a period of 2 years, 11 months and 18 days to draft the constitution, which was adopted on 26 November 1949 and came into effect on 26 January 1950. भारतवासियों, आज राजपथ विजय पथ बनने जा रहा है, जहां नए विजयी भारत की इबारत लिखी जाएगी, संकल्प से सिद्धि की दास्तान लिखी जाएगी, संकल्प शक्ति शौर्य संस्कृति की खुशबू से राजपथ महक उठेगा, मानो एकता के धागे गुथे हुए हैं विभिन्नता में, गणतंत्र के रंग सजे हुए हैं स्वाधीनता में, पूरी पृथ्वी पर गूंज है इसी एकता की, इसी भारतीयता की, भारतीयों की, और हाँ बेशक भारत की। न्यू जर्सी या न्यूयॉर्क हो या फिर न्यूजीलैंड हो, रूस, कनाडा, शंघाई या नीदरलैंड, इंग्लैंड हो, सिडनी, पेरिस, बॉन, टोक्यो, खाड़ी के बाजार तक, जनगण मन की धूम मची है अफ्रीका के पार तक, जनगण मन की धूम मची है अफ्रीका के पार तक। आज 71वें गणतंत्र दिवस पर हमारे मेहमान इस अवसर पर ब्राजील संघीय गणराज्य के राष्ट्रपति माननीय श्री जायर मेसियास बोलसोनारो कुछ ही देर में हमारे बीच में पधारेंगे। भारतवासियों, अगर दोनों देशों की हम बात करें तो क्रिकेट और फुटबॉल के लिए हम दोनों का जुनून एक जैसा है। दोनों देशों में अरबी साथ है, विविधता समानता के साझा मूल्यों और हमारे दोनों लोगों की उदयशीलता के प्रति सम्मान है। भारत के सभ्यतागत अभ्यास जैसे कि योग हुआ या आयुर्वेद, इसने ब्राजील में लोकप्रियता हासिल की है। ब्राजील में भारतीय पर्यटन बहुत बड़ा है। वर्ष 2019 में जापान में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और राष्ट्रपति बोलसोनारो की पहली मुलाकात के 8 माह के अंतराल में 3 बार मुलाकात हो चुकी है। उच्च स्तरीय जुड़ाव से अपने अपने देशवासियों के आपसी लाभों के लिए साझा लक्ष्यों पर कार्य करने में दोनों देशों की प्रतिबद्धता साफ प्रदर्शित होती है। अगर हम भारत की बात करें, उसके शौर्य की बात करें, तो एक तरफ भारत ने पाकिस्तान के बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के आतंकवादी प्रशिक्षण शिविर को हवाई हमले से नेस्तनाबूद करके उनके आतंकवादी हमले पर करारी निर्णायक प्रतिक्रिया दी, वहीं दूसरी ओर चंद्रयान 2 की योजना तैयार कर उसे क्रियान्वित किया और चंद्रमा के चारों ओर अपनी वांछित कक्षा में ऑर्बिटर स्पेसक्राफ्ट को सफलतापूर्वक स्थापित किया। इसके साथ ही
इसके बाहरी ध्रुवीय क्षेत्र पर एक अंतरिक्ष यान भेजने का प्रयास किया। भारतीय सशस्त्र सेना वर्तमान और भविष्य के सामरिक परिदृश्यों के अनुरूप खुद को बेहतर समकालिक बनाने के उपक्रम करने के साथ साथ अपनी सच्ची सैद्धांतिक परंपराओं का निर्वाह करते हुए विभिन्न स्थितियों में तत्परता और कुशलता से निस्वार्थ सेवाएं प्रदान करती रही। ऐसा ही एक उल्लेखनीय रिफॉर्म राष्ट्र के उच्च रक्षा प्रबंधन में किया गया, जहां भारत को अपना पहला चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ मिल गया, जो सैन्य मामलों के विभाग का नेतृत्व करने और चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के स्थायी अध्यक्ष होने के अलावा तीनों सेनाओं के मामलों पर रक्षा मंत्री के प्रमुख सैन्य सलाहकार के तौर पर कार्य करेंगे। इससे सशस्त्र सेनाएं संयुक्त सैन्य गुणों को विकसित करने के साथ साथ समन्वित रक्षा सिद्धांतों और प्रक्रियाओं को लागू करने में सक्षम होंगी। प्रधानमंत्री जी द्वारा नई दिल्ली में इंडिया गेट पर राष्ट्र को राष्ट्रीय समर स्मारक समर्पित करने से आजादी के बाद भारत को पहला समर स्मारक मिल गया। When commitment is deeper than the sea, ambition is taller than the mountain, then future is brighter than the sun. So ladies and gentlemen, as correctly brought out by my co-commentator, that days, weeks, months and years kept on increasing and increasing, and the Indian Armed Forces continued to render selfless service by responding promptly and effectively to varied situations. It was this fervent effort of our armed forces that India attained a new horizon, a horizon of stable and strong India. In this journey, our multinational armed forces were deeply committed to excel and prepare themselves for new challenges and continue to make our nation proud, in which the last year's contribution was laudable, which includes restructuring of army headquarters to enhance its efficiency, large number of joint training exercises with foreign counterparts like Africa-India field training exercise with 17 African nations, exercise Mitra Shakti 6 with Sri Lankan army at Diatlava in Sri Lanka, exercise Samudra Lakshman with Malaysia, Malabar, US Navy and Japan Maritime Security Defense Force, exercise Garud with French Air Force, exercise Eastern Bridge 5 in Oman, and joint military training with Singapore Air Force. India continued with her maritime diplomacy as the Indian Navy undertook number of overseas deployments, like Indian naval ship undertook port calls to 13 countries, participated in Russian Navy Day celebrations and in 60th anniversary of diplomatic relations between India and Nigeria, exercise Konkan 19 with United Kingdom Navy, Indian Navy ships Kolkata and Shakti made port visits to Cam Ranh Bay in Vietnam, Qingdao in China, Busan in South Korea and Singapore. Indian Navy also executed Operation Sankalp to ensure security and safety of Indian flagged merchant vessels transiting through the Gulf region. Apart from this, the armed forces' readiness to render prompt assistance to civil administration was amply demonstrated by Indian Air Force, undertaking flood relief operations in Maharashtra, Gujarat, Karnataka, Tamil Nadu and Kerala. Indian Air Force also conducted firefighting operations in Tamil Nadu, Jammu and Kashmir, Punjab, Himachal Pradesh and Karnataka. This was not an end. Indian Armed Forces continued to add teeth to its arsenal. The Navy commissioned Indian naval ship Khandheri, the second submarine of Scorpion class, Indian naval air squadrons 313 and 314 at Milambakkam and Porbandar respectively. Indian Air Force added Rafale fighter aircraft, Apache attack helicopters and Chinook heavy lift helicopters. Indian Air Force has also completed the successful integration of the BrahMos missile on the Sukhoi 30 MTI aircraft. The Indian Coast Guard commissioned ship Varaha. Apart from this, even Defence Research and Development Organization had a year of successful trials and tests. They conducted Mission Shakti, an anti-satellite missile test from Dr. APJ Abdul Kalam Island in Odisha, wherein a ballistic missile defense interceptor missile successfully engaged a live Indian satellite orbiting in a low Earth orbit in a hit-to-kill mode. With this, India joined a selected group of nations
with capability to defend its assets in outer space. DRDO also tested a low-rate fire and forget man portable anti-tank guided missile at Kurnool Ranges in Andhra Pradesh and conducted 5 trials of beyond visual range air-to-air missile Astra from Sukhoi 30 MKI aircraft in Odisha. Rajpath, देशभक्त दर्शकों की भारी उपस्थिति से आज शौर्य पथ बन चुका है। राजपथ के दोनों तरफ पार्श्व में पेड़ों की कतार, किसी महान तपस्वी की तरह गणतंत्र राष्ट्र की उन्नति के लिए सृष्टिकर्ता के चरणों में नमन कर रहा है। कुछ हरे दरख्त जो समृद्धि और उत्सव के प्रतीक हैं, कुछ सूखे दरख्त जो शौर्य और बलिदान के प्रतीक हैं। हरे दरख्त, ऊंचे पेड़ कहते हैं, जीवन में ऐसी ऊंचाई हासिल करो कि जब तुम उड़ो तो हवा भी तुम्हें टकटकी लगाकर देखता रहे। राजपथ पर दोनों ओर लैंप पोस्ट गणतंत्र का प्रकाश बिखेरने के लिए तैयार, पथ के साथ लगे सफेद मार्कर सत्य और न्याय का प्रतीक। राजपथ के दोनों ओर लाल मिट्टी में लालिमा, उगते सूरज की तरह विश्व मंच पर बढ़ते भारतीय कद की लालिमा है। हरी जालिया विकास से नागरिकों के जीवन में आती हरियाली का प्रति तिरंगा झंडा, जिसमें गर्व आता है वही कर वही अकर जो अग्रिम मोर्चे पर डटे हुए सैनिक की ऊंची गर्दन और तने हुए सीने में होता है, क्योंकि वह जानता है कि जब वो खड़ा होता है तो उसके लिए सारा देश खड़ा होता है। सीखें राजपथ के तिरंगे से, फहराते हुए झंडे की तरह आजाद रहे विचारों से, लेकिन ध्वज की रस्सी की तरह बांधे रहे संस्कारों से। दर्शक दीर्घा में घास पर ओस की नहीं आंसुओं की बूंदे हैं, भारतीय शहादत पर सृष्टिकर्ता के नम आंखों का प्रमाण है। राजपथ के ऊपर यदा कदा पंछी उड़ रहे हैं, किसी भी आसमानी आपत्ति की सैनिकों को सबसे पहले सूचना देने के लिए उन रास्तों को चुन लेना चाहते हैं जिन पर परेड में भाग लेने वाले वीर भारतीय गुजरने वाले हैं। उन दर्शकों को जो शीत को नकार कर डटे हुए हैं, उन्हें सलाम करना चाहते हैं। कोई तो आओ दिशाओं को जगाओ, एक आंधी उठा कर लाओ, आंधियों की अगवानी करने के लिए राजपथ तैयार है। आज अगर सहनशीलता सीखनी है तो राजपथ के कंक्रीट काले पत्थरों से सीखें, जो अपनी छाती पर सैनिकों के कवायद का प्रहार सहकर भी राष्ट्रीय बल को मजबूती देता है। अगर राष्ट्रीय गर्व सीखना है तो सलामी मंच से सीखें, जहां योगदान की ऊंची सीढ़ियां पार कर ही पहुंचा जा सकता है। अभी अभी कुछ पत्ते हवा के झोंके से राजपथ से उड़े, जो नेशनल वॉर मेमोरियल की तरफ उड़े, जो वीरों का नमन करना चाहते हैं। आशा है आज के कार्यक्रम का उजाला रात के अंधेरे को कई तरह तक रोक कर रखेगा, और कल सुबह जब धूप धरती पर हस्ताक्षर करने आएगा तो उसमें आपका भी नाम होगा, गणतंत्र का सलाम होगा। विगत वर्ष की उपलब्धियों की कड़ी में गोवा में INS हंसा में लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के नौसैनिक संस्करण की पहली अरेस्टिंग लैंडिंग की गई। घरेलू मोर्चे पर भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 और 35A को निरस्त कर जम्मू कश्मीर राज्य से 2 केंद्र शासित प्रदेश जम्मू और कश्मीर और लद्दाख गठित किए गए। पुलिस स्टेशन जाए बगैर साइबर अपराधों की रिपोर्ट दर्ज कराने की सुविधा देने के लिए राष्ट्रीय साइबर अपराध रिपोर्टिंग पोर्टल शुरू किया गया। इसरो ने 6 प्रक्षेपण वाहन और 7 उपग्रह मिशनों सहित कुल 13 मिशनों को सफलतापूर्वक पूरा किया। भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस नई दिल्ली से वाराणसी के बीच चलाई गई। Known for bravery, for ages, none can with it compete. Its culture, none can beat. Whatever caste or religion, all live here in unison. With rivers, sweet fountains, it's the land of high mountains. Its green forests are pretty and are sources of prosperity. Let's for it work hard, for its safety beyond guard. Yes, that's India. One of the oldest civilizations in the world, with a kaleidoscopic variety and rich cultural heritage. It has achieved all-around progress in multifarious fields. India's quest for scientific research and innovation has continued unhindered. The year saw the inauguration of a demonstration plant
for converting plastic waste to diesel based on technology developed by the Indian Institute of Petroleum. On the nuclear front, the Kaiga Atomic Power Station set the world record of 962 days of continuous operation. Even the Indian nuclear scientists developed a variety of applications and equipment like radio pharmaceuticals, tuberculoscope, and the oncodiagnoscope. That's a colossal challenge for any nation but India. Ladies and gentlemen, it is seemingly impossible to amass India's greatness in words. The fact that it's one of the largest ever democracy with a never-ending desire for triumph in terms of growth and self-development has made the world sit up and notice our nation's progress. This has been possible only because the people of this country are not contented with their past glories. They have fire in their bellies. They continue to toil with the single-minded devotion of bringing further laurels to their beloved nation. First amongst them is Professor Abhijit Binayak Banerjee, who won the Nobel Prize in Economics along with Esther Duflo for their work on the experimental approach to alleviating global poverty. If you always try your best, then you will never have to wonder about what you could have done if you'd summoned all your thunder. With this pride in their hearts, our Indian sportspersons have won countless accolades for our revered nation. First amongst them is Hima Das, our very own Ging Express, who won 5 gold medals in diverse international athletic events. Dhuti Chand became the first Indian woman athlete to win a gold medal at the World Universiade. P.V. Sindhu made India proud by being the first Indian recipient of a gold medal at the World Badminton Championship 2019. Ladies and gentlemen, it's a moment to rejoice as India bagged the first position with 312 medals at the 13th South Asian Games 2019 held in Nepal. उपलब्धियों की ये गाथा एक ऐसे देश भारत की है जो आज संकल्प से सिद्धि तक पहुंच रही है और ये तो नए भारत न्यू इंडिया का आगाज है। ऐसे में गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर की वो पंक्तियां याद आती हैं जो कहती हैं, मैं ऐसे जागे हुए देश की कल्पना करता हूं जहां मन में किसी तरह का डर नहीं होगा, जहां ज्ञान का विस्तार होगा और हमारे सर गर्व से ऊंचे होंगे। ऐसी धरती जहां छोटे बड़े के दायरे से अलग दुनिया भरी हुई नहीं होगी, जहां हर शब्द सत्य की गहराई से निकलेगा। और साथ में गुरुदेव ये कामना करते हैं, हम ऐसे काम करेंगे जो हमारे देश को स्वर्ग बना देगा। हे मेरे पिता, मेरे देश को जगाओ। और कहना होगा कि एक जागा हुआ देश ही उपलब्धियों की गाथा लिख सकता है। और आज तो यहां हम सिर्फ पिछले एक साल की गौरवपूर्ण उपलब्धियों की ओर संकेत कर रहे हैं, इसे थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं। खेलों की दुनिया में भारतीय निशानबाजों ने पिछले साल उपलब्धियों की एक नई कहानी लिख दी। चीन के जान में आयोजित ISSF विश्व कप में हमारे निशानेबाजों ने 3 स्वर्ण और 1 रजत पदक जीते। ओडिशा के कटक में आयोजित 21वें कॉमनवेल्थ टेबल टेनिस चैंपियनशिप में देश ने सभी 7 स्वर्ण पदक अपने नाम किए। भारतीय तीरंदाजों ने नीदरलैंड में तीरंदाजी विश्व चैंपियनशिप में 1 रजत और 2 कांस्य पदक जीते। ऐसा लगा कि हर तरफ से पदक बरस रहे हैं। श्रीलंका में आयोजित एशिया युवा शतरंज चैंपियनशिप में 28 स्वर्ण पदक हमने जीते। हमारी समृद्ध स्थापत्य और सांस्कृतिक विरासत को तब दुनिया ने सलाम किया जब यूनेस्को विश्व धरोहर समिति ने अपने 43वें सत्र में पेंट सिटी जयपुर को विश्व धरोहर स्थल के रूप में अंकित किया। अभी हाल ही में गुजरात में स्थित स्टैचू ऑफ यूनिटी को शंघाई सहयोग संगठन के 8वें अद्भुत आश्चर्य की सूची में शामिल किया जाना राष्ट्र की सांस्कृतिक पहचान को एक नया और वैश्विक आयाम दे गया। हॉकी के जादूगर कहे जाने वाले मेजर ध्यानचंद की जयंती पर 29 अगस्त को फिट इंडिया मूवमेंट की शुरुआत की गई। आंदोलन का उद्देश्य एक स्वस्थ मजबूत और समृद्ध राष्ट्र के निर्माण की दिशा में सभी नागरिकों के जीवन में स्वास्थ्य और फिटनेस के महत्व को स्थान देना है। हम भारत के लोग सालों पहले नियति से ये वादा करके चले थे
कि लोकतंत्र हमारे लिए न सिर्फ शासन का एक तरीका होगा बल्कि वो देश के चहुमुखी विकास का एक कारण भी बनेगा। और पिछले 7 दशकों में संविधान और हमारे लोकतंत्र की ये यात्रा आत्मसम्मान से आत्मनिर्भरता तक की भी है और अब ये न्यू इंडिया तक पहुंच रही है। इस यात्रा की एक झलक थोड़ी ही देर में राजपथ पर उतरने वाली है। देवियों और सज्जन, यकीनन भव्य राजपथ पर गणतंत्र की सबसे प्रभावशाली और मनमोहक झांकी शुरू होने जा रही है। जल्दी ही घोड़ों की पैरों की चाल, ड्रम की ताल पर वर्दीधारी जवान और वीर बाराएं एक साथ कदमों से कदम और कंधों से कंधे मिलाते जोशीले कदम ताल करते जवान गुजरेंगे, गरजते टैंक, आकाश को गड़गड़ाते विमान। बस कुछ पलों का इंतजार। नव निर्माण की रूपरेखा तो भारत कब की तैयार कर चुका है देशवासियों, क्योंकि हमें बनाना है हमारे बलिदानियों, हमारे स्वतंत्रता सेनानियों, हमारे शहीदों के सपनों का भारत। हे शहीदों, ज्वालाओं से लिपटा हुआ आपका मिशन आगे बढ़ाने के लिए हम कृत संकल्प हैं। इन शहीदों की अंतिम सांस भी यही कहती होगी कि वो जन्म दोबारा तो भारत वतन मिले, वो जन्म दोबारा तो भारत वतन मिले, फिर से यही हिमालय गंगो चमन मिले। आज के समारोह की शुरुआत इंडिया गेट स्थित राष्ट्रीय समर स्मारक से होगी। यहाँ माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी कृतज्ञ राष्ट्र की ओर से शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि देंगे। आइए अब हम आपको ले चल रहे हैं इंडिया गेट से राष्ट्रीय समर स्मारक। नमस्कार। इंडिया गेट स्थित राष्ट्रीय समर स्मारक नेशनल वॉर मेमोरियल से मैं जयनेन्द्र वीरता शौर्य और बलिदान का प्रतीक है ये समर स्मारक, जिसे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने पिछले वर्ष 25 फरवरी को राष्ट्र को समर्पित किया था। आज गणतंत्र दिवस की पावन मेला में कृतज्ञ राष्ट्र की ओर से माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी इसी राष्ट्रीय समर स्मारक स्थल पर पधार कर यहाँ स्थित ज्योति पर शहीदों को श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। स्मारक स्तंभ और अमर ज्योति राष्ट्रीय समर स्मारक का वो हिस्सा है जिसे अमर चक्र के रूप में जाना जाता है। ये हमारे वीरों के अमरत्व को प्रदर्शित करता सर्किल है जिसके केंद्र में 15 मीटर ऊंचा स्तंभ। इस स्तंभ के शिखर पर है भारत का राजकीय चिन्ह चार मुंह वाले सिंह का प्रतिरूप। ये कांस्य का बना है जिसका वजन है 412 किलोग्राम। स्तंभ के ठीक नीचे उसके केंद्र में प्रज्वलित है अमर ज्योति। स्तंभ की नींव के साथ लाल पत्थरों से बने चबूतरे के चारों कोनों पर भी अमर ज्योति यहाँ पर प्रज्वलित है और वही सामने अंकित है शहीदों की चिताओं पर लगे के हर बरस मेरे वतन पर मिटने वालों का यही बाकी मिशन होगा। सूर्य की रश्मियों से आलोकित राष्ट्रीय समर स्मारक सहित इंडिया गेट के आसपास का पूरा क्षेत्र आज पुनः साक्षी बन रहा है राष्ट्रीय पर्व गणतंत्र दिवस के इस गौरवशाली क्षण का। समर स्मारक के प्रवेश द्वार से लेकर समर स्मारक स्तंभ और अमर चक्र का यह पूरा घेरा सुंदर फूलों से सजाया गया है। स्मारक स्तंभ के चबूतरे को भी श्वेत तथा अन्य रंग के फूलों से अलंकृत किया गया है। ये अपने आप में एक गौरवशाली क्षण है जब माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी कुछ ही पलों में यहाँ हम सबके बीच राष्ट्रीय समर स्मारक पर पहुंचेंगे और वे पूरे राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करेंगे, उन वीर सैनिकों को शहीदों को श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे जिन्होंने इस देश की रक्षा के लिए इस मातृभूमि के आन बान शान और इसके सम्मान की रक्षा के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर किया है। ये अद्भुत क्षण है, भावपूर्ण क्षण है और राष्ट्रभक्त की भावना से ओतप्रोत क्षण है। यहाँ राष्ट्रीय समर स्मारक के प्रवेश द्वार पर जहां माननीय प्रधानमंत्री महोदय का आगमन होगा वहां माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह उनकी अगवानी करेंगे।
रक्षा मंत्री महोदय की अगवानी यहाँ पर विंग कमांडर नेत्रपाल सिंह यादव के नेतृत्व में एयरफोर्स की टू प्रोवोस्ट और सिक्योरिटी यूनिट कर रही है। और रक्षा मंत्री महोदय से पहले यहाँ माननीय रक्षा राज्य मंत्री श्रीयुक्त श्रीपद येसु नाइक, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत, थल सेना अध्यक्ष जनरल एम नरवणे, नौसेना अध्यक्ष एडमिरल करमवीर सिंह, वायुसेना अध्यक्ष एयर चीफ मार्शल राकेश कुमार सिंह भदौरिया और रक्षा सचिव भारत सरकार श्री अजय कुमार का भी आगमन हो चुका है। इन विभूतियों की अगवानी में कर्नल विक्रम सिंह सांकला के नेतृत्व में आर्मी हेडक्वार्टर प्रोवोस्ट यूनिट और लेफ्टिनेंट कमांडर एट आर्म्स ललित कुमार के नेतृत्व में दिल्ली नेवल प्रोवोस्ट मार्शल की पायलटिंग टीम भी शामिल है। अमर चक्र में स्मारक स्तंभ के पीछे खड़ी है यहां पर अंतर सेना गारद। इस वर्ष अंतर सेना गारद का नेतृत्व कर रही है विंग कमांडर रूपम गोयल। परेड कमांडर के पीछे खड़े हैं इनर गार्ड और उनके पीछे अंतर सेना गारद। इसमें नौसेना की टुकड़ी का नेतृत्व कर रही है कैप्टन सोहम सत्तर। अंतर सेना गारद के बीच में है नौसेना की टुकड़ी जिसका नेतृत्व कर रही है लेफ्टिनेंट कमांडर फनी सुशांत और इसकी बाई ओर खड़ी वायुसेना की टुकड़ी की कमान संभाल रहे हैं स्क्वाड्रन लीडर आर के राजेश। अंतर सेना गारद के पीछे खड़ा है अंतर सेना बैंड दल जूनियर वारंट ऑफिसर सुनील कुमार के नेतृत्व में। वीरता चक्र की गैलरी के ऊपर राष्ट्रीय ध्वज और तीनों सेनाओं के ध्वज के पास खड़ी है बिल्कुल बाथों की टोली। जब यहां माननीय प्रधानमंत्री स्मारक स्तंभ पर शहीदों को श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे उसके बाद गार्ड कमांडर सलामी शस्त्र और शोक शस्त्र का आदेश देंगे। बिगुल वादक लास्ट पोस्ट की धुन बजाएंगे। इस दौरान वर्दी में सजे अधिकारी सलामी देंगे जबकि अन्य सावधान की मुद्रा में खड़े होंगे। धुन समाप्त होते ही अवर शहीदों की स्मृति में 2 मिनट का मौन रखा जाएगा। इस दौरान सभी सिर झुकाए खड़े होंगे। मौन का समापन बिल्कुल वादकों द्वारा राउस की धुन बजाने के साथ होगा। उसके बाद गार्ड कमांडर सलाम शस्त्र का आदेश देंगे। 15 अगस्त 1947 को देश आजाद हुआ तब से लेकर अब तक भारत ने 4 बड़े युद्ध लड़े हैं जबकि चरम फल और नभ में अनेक सफल सैन्य अभियान को अंजाम दिया है। इन युद्धों और अभियानों में हजारों वीर सैनिकों ने शरीर की अनेक इमारतें लिखी है भले ही इसके लिए उन्हें अपने प्राण की क्यों न बचाव करने पड़े हो। इस बीच माननीय प्रधानमंत्री महोदय का आगमन राष्ट्रीय समर स्मारक के प्रवेश द्वार पर हो चुका है। माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह उनकी अगवानी कर रहे हैं और साथ ही वहां उपस्थित थे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत, थल सेना अध्यक्ष जनरल एम नरवणे, नौसेना अध्यक्ष एडमिरल करमवीर सिंह और वायुसेना अध्यक्ष एयर चीफ मार्शल राकेश कुमार सिंह भदौरिया। माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने सभी से आग्रह सभी का अभिवादन स्वीकार किया और अब वे स्मारक स्तंभ की तरफ आगे बढ़े होंगे। उन वीरों को श्रद्धा सुमन अर्पित करने के लिए जिन्होंने देश के सम्मान इसकी रक्षा की मातृभूमि के आन बान शान की रक्षा के लिए आपने बलिदान दिए ऐसे वीरों की जिंदगियों को इस राष्ट्रीय समर स्मारक में सहेजा गया है। एक सहज की यात्रा के विभिन्न प्रमाणों को यहाँ 4 अलग अलग शहरों में बहुत प्रभावशाली रीति से प्रदर्शित किया गया है। पहला चक्र है रक्षा चक्र और उसी पर 25,963 के नाम जिन्होंने देश के रक्षा है। राष्ट्रीय समर स्मारक के
माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का आगमन हुआ। यहाँ माननीय प्रधानमंत्री महोदय राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करते हुए शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे इस स्मारक स्थल पर।
अब हमको संकल्पित होकर प्रकृति शिखर पर चढ़ना है, ऊंच नीच के छोड़ दायरे हर पल आगे बढ़ना है, सारी दुनिया में भारत की नई पहचान बनाना है, भारत को खुशहाल बनाने आज क्रांति पर लाना है। शहीद सैनिकों के प्रति सम्मान स्वरूप 2 मिनट के मौन के बाद राउस की धुन यानी फिर उठ खड़े होने, अपने लक्ष्य की तरफ आगे बढ़ने का संकल्प, एक नए भारत के निर्माण का संकल्प। माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने यहाँ शहीद सैनिकों को श्रद्धांजलि दी है, राष्ट्र का प्रतिनिधित्व किया है और उसके बाद माननीय रक्षा मंत्री, माननीय रक्षा राज्य मंत्री और सभी विभूतियों से उनका अभिवादन स्वीकार कर हाथ मिलाने के बाद वे प्रवेश द्वार की तरफ आगे बढ़ते हुए स्मारक स्तंभ और अमर ज्योति पर शहीदों को श्रद्धांजलि हम सब के लिए भाव क्षण होता है जब और प्रवेश द्वार के पास वहां रखी गई भारत की पुस्तकों में माननीय प्रधानमंत्री महोदय वहां पहुंचकर आपने प्यार अंकित करेंगे, देश के वीर शहीदों के प्रति राष्ट्र की भावनाओं को अपने शब्दों में अंकित करेंगे माननीय प्रधानमंत्री महोदय। 25 फरवरी 2019 को इस राष्ट्रीय समर स्मारक को राष्ट्र को समर्पित करने के बाद इसी आगंतुक पुस्तिका में माननीय प्रधानमंत्री महोदय ने लिखा था, वीरता एवं शहादत के इस तीर्थ स्थल को वंदन, ये स्मारक हमें देश के लिए पल पल जीने एवं कुछ कर गुजरने की प्रेरणा देता रहेगा। बन अकिंचन राष्ट्र हित में सो गई जो है जवानी, राष्ट्र बंधन कर रहा है कलम ये देती सलामी। आज पुनः गणतंत्र दिवस की पावन वेला में प्रधानमंत्री महोदय अपने उद्गार इस आगंतुक पुस्तिका में इस समय अंकित कर रही है। राष्ट्रीय समर स्मारक यहां स्थित 4 चक्र एक सैनिक के जीवन के हर पड़ाव को बहुत ही भावपूर्ण ढंग से प्रदर्शित करता है। एक सैनिक जब सेना में भर्ती होता है अपने कर्तव्य पथ पर सदैव अडिग अचल, वो इस देश की सीमाओं की रक्षा के लिए, इस देश के निवासियों की रक्षा के लिए अपने कर्तव्य पथ पर सदैव आगे बढ़ता है और उन्हीं शहीदों को, वीर सैनिकों को, बलिदानियों को नमन। इस अवसर पर प्रधानमंत्री महोदय ने आगंतुक पुस्तिका में अपने उद्गार अंकित किए हैं और अब वे अपने वाहन की तरफ आगे बढ़ते हुए यहां इंडिया गेट की पूर्वी दिशा में 40 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है ये राष्ट्रीय समर स्मारक। इस समर स्मारक के निकट ही एक और क्षेत्र है जिसे परम योद्धा स्थल का नाम दिया गया है। यहां देश के सर्वोच्च वीरता पुरस्कार परम वीर चक्र से अलंकृत 21 वीर योद्धाओं की मूर्तियां और उनकी शौर्य गाथाएं अंकित हैं। ये राष्ट्रीय समर स्मारक अपने वीर सैनिकों के प्रति देश के कृतज्ञ भाव का साकार स्वरूप है। माननीय प्रधानमंत्री महोदय अपने वाहन में सवार हो उनके वाहनों का काफिला इस कैनोपी के परिक्रमा पथ पर अब आगे बढ़ेगा और इस बीच एक एक करके यहां से प्रस्थान होगा मुख्य सलामी मंच के लिए माननीय रक्षा मंत्री, रक्षा राज्य मंत्री, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, थल सेना अध्यक्ष, नौसेना अध्यक्ष और वायुसेना अध्यक्ष, साथ में सचिव, रक्षा सचिव भारत सरकार। ऐ वतन के शहीदों नमन, सर झुकाता है तुमको वतन, जो उठाई थी तुमने कसम, देश की आन रखेंगे हम, अपने प्राणों की बाजी लगा, हो तुमने निभाया वचन, ऐ वतन के शहीदों नमन। लगभग 2.5 किलोमीटर लंबे राजपथ के दोनों तरफ उपस्थित विशाल जन समुदाय तक यहाँ होने वाली प्रत्येक गतिविधि का विवरण पहुंच सके, इसके लिए वन आर्मी हेडक्वार्टर सिविल रेजिमेंट के सीओ कर्नल अभिनव धसमाना और ओसीबीए लेफ्टिनेंट कर्नल चार्ल्स बीजे के नेतृत्व में विस्तृत व्यवस्था की गई है। आकाशवाणी और दूरदर्शन पर सजीव प्रसारण के माध्यम से भी यहाँ का प्रत्येक विवरण देश और दुनिया के कोने कोने तक पहुंच रहा है। इस बीच माननीय प्रधानमंत्री महोदय के वाहनों का काफिला कैनोपी की परिक्रमा पथ पर आगे की ओर बढ़ चला है।
मैं जयंत आपको भी वापस ले चलता हूं मुख्य सलामी स्थल की ओर। I am an unknown soldier on whose headless torso bedecked with a helmet, flowers will always be offered by friend and foe alike. For I have transcended life and conquered death itself. A poignant and solemn ceremony has just been concluded at the National War Memorial in memory of the unknown soldier, where a grateful nation paid tribute to the martyrs who gave their yesterday such that we have a better today. Men who sacrificed their lives in the highest traditions of chivalry, who with unwavering determination stoically faced odds in fulfillment of the cause of the nation. भारतवासियों, भारत भाभी का सूर्य विश्व आकाश में खुलकर चमक रहा है। उधर कैलेंडर तारीखें महीने और साल बदलता रहा, इधर न्यू इंडिया जन जन से जुड़ता रहा, नए नए कीर्तिमान रचता रहा, विश्व को अपने वजूद का एहसास कराता रहा। बस फिर क्या था, विश्व को भारत के प्रति अपना नजरिया बदलने के लिए मजबूर होना पड़ा। From the precincts of the National War Memorial, Defense Secretary Dr. Ajay Kumar, the Chief of Air Staff, Air Chief Marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria, the Chief of Naval Staff, Admiral Karmbir Singh, the Chief of Army Staff, General Manoj Mukund Narawane, Chief of Defense Staff, General Bipin Rawat, the Honorable Minister of State for Defense, Sri Sridhar Nayak, followed by the Honorable Defense Minister, Sri Rajnath Singh. Across Rajpath and just opposite the Saluki Dais stands our national emblem, the Lion Capital of Sarnath, which is placed on a high pedestal representing a stupa. Our national emblem signifies world peace and unity. The military band standing at the national emblem will play the national anthem on the arrival and the departure of the President of India. हम स्वागत करते हैं माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी का। The combined military band consisting of two JCOs and 49 musicians drawn from the Dogra Regimental Center and the Maratha Light Infantry Regimental Center is being led by Subedar Major Jairam Sharma and he is assisted by Subedar G. Arogya Swami. They will be playing the National Anthem and the Cavalry Brigade. The combined pipes and drums consisting of two JCOs and 33 musicians drawn from the Artillery Center Nasik and the Jat Regimental Center are being led by Subedar Major Jodhpal Singh and assisted by Subedar Basaraj Bage. They will be playing Paharon Ki Rani. The bands are playing under the overall coordination of Major Vimal Joshi and Captain Rajesh Kumar. राष्ट्रभक्ति की प्रखर चेतना ने जब से ये अंगड़ाई है राष्ट्रभक्ति की प्रखर चेतना ने जब से ये अंगड़ाई है परिवर्तन की हुंकारों से चंगुल खुशियां छाई है। और कुछ देर में बारी प्रधानमंत्री जी का शुभारंभ। The mood in Rajpath rapturous, boisterous, enthusiastic and exciting. The motorcade of the Honorable Prime Minister is slowly approaching the Saluki Dais. पृष्ठ पृष्ठ पर भविष्य का प्रमाण दान है विविधता विशिष्टता से युक्त वर्तमान है द्वार द्वार है विचार शुभ्र के प्रसार का शस्त्र से अशास्त्र से विनाश हो विकार का उन्नति के पथ सुगम कंटकों से हीन है संकटों से जूझने में सिद्ध है प्रवीण है। माननीय प्रधानमंत्री जी का शुभारंभ हो चुका है राजपथ पर मंच के सामने The Prime Minister Shri Narendra Modi be received by the Defence Minister. राष्ट्र का विश्वास, राष्ट्र की आस, राष्ट्र का दिल विश्वास माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का हम हृदय से अभिनंदन करते हैं स्वागत करते हैं। The Defence Minister presents the Minister of State for Defence with the Prime Minister, followed by the Chief of Defence Staff, the three service chiefs, and the Defence Secretary.
देश का कण कण माननीय प्रधानमंत्री जी के लिए तीर्थ है। माननीय प्रधानमंत्री जी हर आदर्श स्थिति को देश का सच बनाने के लिए कृत संकल्प है और इसीलिए देश भी चल पड़ा है मिशन मोड में देश के भविष्य को बदलने के लिए। Going to keep on enclosure, he's meeting and greeting the members of parliament, members of cabinet, guests, dignitaries, and other eminent personalities. At this point of time, the President of India, Sri Ramnath Kovind, is on his way to the saluting dais from Rasina Hills, escorted by 4-6 bodyguards on a magnificent bay and dark grey-coloured mounts. Raised in 1773, the President's bodyguard is the oldest and the senior-most regiment of the Indian Army. On the right of the President's car will be the Commandant of the Regiment, Colonel Anup Tiwari, on his mount Virat, and on the left will be the Second-in-Command of the Regiment, Lieutenant Colonel Shardul Siddiqui, on his charge of Vikram. The ceremonial escort has two divisions with Sardar Major and Honorary Captain Kuldeep Singh Sena Medal, astride Glorious, leading the division ahead of the President, and Trumpeter with his grey steed, Arion, is following the President. Following them is Sardar Jasmel Singh, carrying the regimental colours on Rock. The rear division is commanded by Risaldar Ravinder Singh on Sultan. The guards are riding steeds that are the tallest held by any mounted unit in the country at a minimum of 15.5 hands. The President's bodyguard is unique and distinct amongst all the regiments, not only in India, but also in the whole world. The personnel of the regiment are hand-picked, all of them at least 6 feet tall. Besides performing ceremonial duties for the President, the officers and men of the bodyguards are trained horsemen, paratroopers and tankmen. The regiment has seen action at Chishur in 1962, in the Western Theatre in 1965, and in Operation Pavan in Sri Lanka in 1988. The men of the bodyguards have also distinguished themselves on United Nations duties in Somalia, Angola and Sierra Leone. The detachment also serves on the Siachen Glacier, the highest and coldest battlefield in the world. The Motor and Warcraft Regiment, Bharat Mata Ki Jai. और ये वो वक्त है जब माननीय उपराष्ट्रपति महोदय श्री एम वेंकैया नायडू जी का शुभागमन हो चुका है। भविष्य को निहारो तो दिव्य भारत की दमक और चमक साफ नजर आती है भारतवासियों। दुनिया चकाचौंध है इस नए भारत को देखकर। न्यू इंडिया एक न्यू एरा का आगाज है। हम हृदय से स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं माननीय उपराष्ट्रपति महोदय श्री एम वेंकैया नायडू जी का। The Vice President of India, Sri Venkaiah Naidu, has arrived, being received by the Prime Minister. Introduced by the Prime Minister to the Defence Minister, the Minister of State and Defence, the Chief Defence Staff, Police Service Chiefs, and the Defence Secretary. आज के हमारे अतिथि गणतंत्र दिवस समारोह के माननीय श्री चाय मैसियास बोल समिति प्रांतीय संघीय गणराज्य के राष्ट्रपति
Ramnath Kovind, the President of India, accompanied by His Excellency, Mr. Jair Messias Bolsonaro, President of the Federative Republic of Brazil, have arrived. हम हृदय से स्वागत करते हैं माननीय राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद जी का और हमारे गणतंत्र दिवस समारोह के अतिथि माननीय श्री जार मैसियास बोल्सोनारो ब्राजील संघीय गणराज्य के राष्ट्रपति बहुत बहुत स्वागत है. The President of India and the state guests being received by the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi. The Prime Minister introduces the Defence Minister Shri Rajnath Singh to the President of India and the state guests, followed by the Minister of State for Defence Shri Patnaik, the Chief of Defence Staff and three service chiefs, along with the Defence Secretary. We are indeed proud and privileged to have in our midst His Excellency Mr. Jair Messias Bolsonaro, the President of the Federative Republic of Brazil. President Bolsonaro assumed the presidency of Brazil on 1st January 2019 as the 38th President of Brazil. In 1977, he graduated from the Distinguished Military Academy of Alagoas Negros. In 1988, he joined politics as representative Rio de Janeiro for 7 consecutive terms, highlighting his deep connect with the masses. His Excellency's visit to India reflects the strength of India, Brazil's strategic partnership and shared democratic values. The President of India and the state guest moving up the steps of the Suruti Dais, escorted by the 280 comps, Forum Leader Ankur Pal and Major Comrade Mark D'Souza. Following close behind are the Prime Minister, the Defence Minister, Minister of State for Defence, the Chief of Defence Staff and the three service chiefs and the Defence Secretary. The Suruti Dais befittingly bedecked in aesthetic grandeur, the backdrop of some of the dais looking gorgeous in floral splendour of the national colours. The President to chair adorned in exquisite finery, looking truly regal and grand. The 21-gun salute will be given by 2233 Field Battery under command of Lieutenant Colonel Cecil Lee. The gun position officer is Nasrullah Anand Chand. The flag will be unfurled by flying officer Ahmed. The Commandant President's bodyguard will shortly give the word of command for the national salute, which will be accompanied by the unfurling of the national flag and the 21-gun salute. All ladies and gentlemen are requested to rise for the national anthem, and those in uniform are requested to salute. The atmosphere of Rajpath throbbing and pulsating to the charts with nationalistic ardour and passion, for today is the 71st Republic Day of India, a day when India became a sovereign state, a totally republican nation. ये देश मेरा अपना है, यह उज्जवल कल का सपना है, सांसों का भंडार समर्पित, मेरा हर त्योहार समर्पित, दे दूं एक एक स्पंदन, हर सुबह का पहला वंदन, इसे बनाएं, चलो सजाएं, जब तक सांसें शेष, जय जय भारत देश, जय हो भारत देश. Ladies and gentlemen, look towards Rashtrapati Bhavan, and a short while from now, you shall see the first formation flying in, consisting of 5 MI-17B5 helicopters of 155 helicopter unit.
जन जन से जुड़ा भारत, जन भागीदारी से जुटा भारत, संकल्पबद्ध होकर एक नया इतिहास गढ़ा भारत, बुराइयों से लड़ा भारत, नए नए आसमान को छूने उड़ा भारत, विजय पथ पर बढ़ा भारत, बढ़ा भारत। ओज तेज तप साहस संयम कर्म योग की भाषा है, परिभाषा है शौर्य समर्पण की, होकर की आशा है, जिसके पद चिन्हों पर चलना सपना सदा युवाओं का, जिसने रुख बदला है हर दम बहती हुई हवाओं का, बहती हुई हवाओं का। Today, as we celebrate our 71st Republic Day, we must also greet our armed forces personnel who stand guard to defend the unity and territorial integrity of the nation. The Guardians of India are not ordinary men and women. Their undying love for the nation runs in their veins. They snatch victory from the jaws of defeat even at the cost of their own lives, and defend every inch of their motherland with the last drop of their blood. Their tales of valor and sacrifice form the strong foundations of a great nation. Ladies and gentlemen, this was Rashtrapati Bhavan. Here comes the great commander, Lieutenant General Asif Mistry, Habib Singh Seva Medal, Seva Medal, Vishu Seva Medal, General of the Army, there, there. Thank you.
arrows, shadow depicting four cards. The shadow of the state of Tamil Nadu showcases the four cards of Tamil people. Thank you.
बिहारी झांकी गोवा की प्राकृतिक सुंदरता और समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के लिए जानी जाती है। प्रभावशाली झांकी सागर किनार पूरी अधिक Thank you.
Karnataka, Anubhava Mandapa, the first socio-religious parliament of human history. The chapel of the state of Karnataka depicts the philosophy of Basavesara and the concept of Anubhava Mandapa. Thank you.
मंत्रालय की झांकी के बाद एनडीआरएफ राष्ट्रीय आपदा मोचन बल एनडीआरएफ का एक ही मंत्र आपदा सेवा सदैव सर्वत्र मानवीय सेवा की शानदार यात्रा आपदा से निपटने में सक्षम और सिद्धस्त के रखवारे NDRF हम मौत से डरने वाले NDRF तूफानों से हम डरते हैं चट्टानों से गिर जाते हैं चाहे जैसा भी हो खतरा हम तो जान बचाते हैं और निराशा में भी हम आशा की ज्योति जगाते हैं आशा की ज्योति जगाते हैं सेवा और सुरक्षा एनडीआरएफ की झांकी के बाद जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जल जीवन मिशन पर आधारित झांकी वर्ष 2024 तक हर घर जल की सुविधा उपलब्ध कराने की सरकार की नई पहल पर आधारित राष्ट्रव्यापी मिशन की संपूर्ण खुशियों का वो पल आएगा जब हर घर तक नल आएगा जब नहीं ये स्वाभिमान है नए जीवन का प्रमाण है सुखी रहो मेरे जन है जब नहीं ये जीवन दान है ग्लोरियस पास एंड वाइब्रेंट फ्यूचर द थीम ऑफ द कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट टैबलो अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग इट्स अ यूनिक सागा ऑफ 150 इयर्स छोटे छोटे नन्हे उस्ताद
और अब यही बच्चे हमारे लिए कुछ संदेश लेकर आए हैं और भारतीय परंपरा की अमूल्य देन योग है और योग मानव और प्रकृति के बीच एक घनिष्ठ संबंध स्थापित करता है जिसकी आज पूरी दुनिया मुरीद हो चुकी है जो स्थापित कर रही है विश्व शांति को। ये योग की स्वीकार्यता ही थी कि जब संयुक्त राष्ट्र में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का प्रस्ताव करीब 6 साल पहले आया तो लगभग सभी सदस्य देशों ने इसका गर्मजोशी से स्वागत किया, समर्थन किया। योग के इसी संदेश को लेकर राजपथ पर आए हैं अरविंद गुप्ता डीएवी सेंटेनरी पब्लिक स्कूल मॉडल टाउन दिल्ली के 60 छात्र छात्राएं पेश कर रहे हैं अपनी प्रस्तुति योग विश्व शांति की ओर। शक्ति की आराधना में किया जाता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गरबा नृत्य की। गुजरात और आसपास के क्षेत्रों की समृद्ध विरासत के एक प्रमुख हिस्से के रूप में गरबा करीब 1000 वर्षों से किसी न किसी रूप में साहित्यिक शैली, धार्मिक अनुष्ठान और लोक नृत्य के रूप में गुजरात की साझा विरासत में अनेक संस्कृतियों का विभिन्न अंग रहा है। पश्चिम क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर के अंतर्गत गुजरात के कई स्कूलों से आए 150 छात्राएं पेश कर रही हैं गरबा नृत्य। Hey, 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 hey
spectacular and vibrant Garba dance. Let's take you all to the land of Bengal tigers. Bounce are the Indian wandering minstrels of West Bengal, whose song and dance reflect joy, love and longing for mystical union with the divine. They are those who declare themselves to be devoted deeply for the god and are identified by their distinctive apparel and musical instruments. So with the arouse that we dance for love, we dance for laughter, we dance for hope and we dance for devotion, flavored with the essence of diversified traditions of Bengal, ladies and gentlemen, here comes 160 students of Vinay Nagar Bengali Senior Secondary School, Sarojini Nagar, New Delhi, showcasing their exemplary talent in the form of Baul Dance. पुरुषों की धरती है, सभी दिशाओं में वीरों का गुणगान गूंजता है, जैसे जयपुर में आमेर भवानी है, जोधपुर में मंडोर सौंदर्य बिखेरता है, करणी माता बीकानेर की शान है, तो माउंट अबू राजसी छत्र है, जैसलमेर हमारा रक्षक, तो राजस्थान की धरती का गौरव बिखेरेंगे। बच्चे राजपथ पर सुयश की नई तस्वीर बनाते हुए ये कहते हुए कि सुयश कहीं मिला नहीं पड़ा हुआ, न अर्थ नाम पद कहीं धरा हुआ, प्रयास स्वेद प्रयत्न का हिसाब लो, उठो चुनौतियां मिली, जवाब दो जवाब दो जवाब दो। तो अब प्रस्तुति करेंगे सर्वोदय कन्या विद्यालय बी ब्लॉक जनकपुरी नई दिल्ली के बच्चे, मारो रंगीलो राजस्थान। Oh,
रंगों को देखकर आंखें थकती नहीं, जी भरता नहीं। चलिए आप जरा अपनी नजरें राष्ट्रपति भवन की ओर कीजिए तो। भारतवासियों, याद है वो कविता जो बचपन से सुनती आ रही है? खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी। इसकी जीती जाती मिसाले आज राजपथ पर ऐसे ऐसे हैरत अंगेज कारनामे दिखाएंगी कि एक बार तो आप भ्रम में पड़ जाएंगे, सोचेंगे कि आप फिल्म देख रहे हैं या सपना देख रहे हैं। जी नहीं, ये हकीकत है और ये राजपथ है। हमारे बीच होंगी आज सीआरपीएफ की वीरांगनाएं, जय जवान। देश के विभिन्न भागों में अत्यंत चुनौतीपूर्ण कर्तव्यों का पालन करने वाली ये महिला कार्मिकाएं इतनी जवान है कि चुनौती भी देकर ठिठक जाए। टीम कमांड और इंस्पेक्टर सीमाना अद्भुत संतुलन, तेजोश, निडरता, पूरी आत्मविश्वास के साथ जोरदार सलामी देते हुए हम तो दरिया में हमें अपना हुनर मालूम है। जिस तरफ भी चल पड़ेंगे रास्ता हो जाएगा। और सीआरपीएफ की ये वीरांगनाएं आगे बढ़ रही हैं। याद करो वो पन्ना भाई वाला पन्ना तुम ही तो, झांसी वाले झंडे की हर विजयी तमन्ना तुम ही तो, आदर्श का उजाला बांटी बड़ी भारी तुम ही तो, संसद की प्राची बनी कमलेश कुमारी तुम ही तो, चारों दिशाओं में मुस्तैदे हम, पूरे चौकस और चौकन्ने हम, कोमल एकम जो मेरी शक्ति का नाम लाई है। सीआरपीएफ की चार विभिन्न यूनिफॉर्म को गर्व से प्रदर्शित करती हुई ये वीरांगनाएं और अब आगे बढ़ रही है राइफल पोजीशन से। चूंकि कोई गुंजाइश नहीं, दुश्मन को कोई माफी नहीं, सावधान, दुश्मन के इरादों को चकना चूर कर देने की हमने ठान ली है। हम भारत की बेटियां हैं, कौन कहता है नारियां अबला हैं? नारियां अव्वल हैं, अबला नहीं है। राइफल की पोजीशन में आगे बढ़ते हुए विश्वास नहीं होगा, एक मोटरसाइकिल पर 7 महिला कार्मिकाएं सीआरपीएफ के ध्वज को गर्व से लहराती हुई देश की आन बान और शान की खातिर जान की जाए तो परवाह नहीं। और बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ, आत्मविश्वास के साथ, अद्भुत संतुलन के साथ और ग्राउंड डिफेंस इनकी पहली निगाहों से दुश्मन भागकर नहीं जा सकता, क्योंकि इन्होंने हाथों में हथियार थाम लिया है, माथे पर हौसला सजा लिया है, बढ़ चली है ये कर्तव्य पथ की ओर। हर बार हमेशा की भांति दुश्मन फिर मुंह की खाएगा। हम किसी से कम नहीं, दुश्मन से दो दो हाथ करने वाली ये वीर माराएं शारीरिक क्षमता में किसी से कम नहीं। तीन रो की पोजीशन, जाबाजी और कलाबाजी दोनों साथ साथ, कुसुम सी कोमल है लेकिन वज्र सी कठोर भी है। ये मोटरसाइकिल पर अद्भुत प्रदर्शन करने वाली ये वीरांगनाएं आगे बढ़ रही है और ये जो भारत है वो विराट भारत है, उसकी वीरांगनाएं एक के बाद एक आपके सामने अद्भुत प्रदर्शन करती हुई चली आ रही है। और वोट देखिए, दूर कहीं मोटरसाइकिल पर प्रदर्शन बच्चों का खेल नहीं लेकिन इनके लिए बाएं हाथ का खेल है, क्योंकि जो भी मौसम खेलना इनकी रोज की आदत है। लैडर क्लाइंबिंग पोजीशन में हेड कांस्टेबल संगीता कुमारी, ये न्यू इंडिया की आसमान की ऊंचाई पर पहुंचने की सीढ़ियां हैं और सामने गोले की सिद्धि तक पहुंचने का लक्ष्य है। बढ़े चलो। और अब 5 मोटरसाइकिल की सीआरपीएफ महिला कार्मिकाएं, ये जाद नहीं सर्कस नहीं सच है। ये सीआरपीएफ की वीरांगनाएं अपने रंग की पोजीशन में गर्व से तिरंगा थामे, सीआरपीएफ का आत्मविश्वास देश के हमें रक्षक को धारण किए हुए इनकी हुंकार मानो कह रही है, रौंद चुके हम सभी शत्रु को पैरों द्वारा, कहां प्रकाशित नहीं रहा है तेज हमारा, हम वीर वीर गंभीर हैं, हमको कब कौन डर, फिर एक बार ओ विश्व तुम गाओ भारत की विजय, तुम गाओ भारत की विजय। जी हाँ, आज हमने एक विराट भारत देखा, एक सम्राट भारत देखा और समृद्ध भारत देखा। आप जमीन के शौर्य की बात चलिए कि चलिए जरा आसमान ही छुमाए, आसमान को जरा मुट्ठी में कराए। आगे कहा सुनते हैं कल्याण आय से। After that thrilling exhibition of coordination between man and machine at the ground level, kindly move to the edge of your seat for your loving experience and exhibition of an adventure of a lifetime at a different level, the sky level. Look towards Rashtrapati Bhavan and you shall see the sky has been lit up with the arrival of the first formation.
the Trishul formation. Incidentally, this is for the first time that a tri-service formation is taking part in the Republic Day today. It depicts a strong jointmanship and synergy between the three services, which is the essence of today's modern warfare. Captain Abhishek Shukla, commanding officer 116 helicopter unit. The captain of the helicopter flown by the army was Lieutenant Colonel Atul Srivastava, and the naval helicopter was being flown by Commander Ajay Yad. Riding the energy of your own unique spirit, now coming up next, in a short while from now, keep looking towards Constable German and the sky, will be the Chinook aircraft. How often have you wondered to get the ordinary out of your lives? Well, here is an opportunity to have the extraordinary explode into your lives, courtesy the Indian Air Force. Formally inducted in March 2019, it Chinook's boast of airlifting diverse loads into remote locations. It is a heavy lift twin rotor helicopter which has enhanced Indian Air Force's lift capability across a range of military and humanitarian assistance disaster relief missions. Look about the Chinook helicopter. Formation in the D-Dow is Group Captain Siddharth Rawat, commanding officer 126 helicopter flight. The other formation members are Wing Commander Rahul Sharma and Wing Commander Prashant Unia, setting the stage for the arrival of the deadly, lethal and brutal Apache and helicopter. This helicopter is state-of-the-art precision attack helicopter. Apache and the Indian Air Force have provided the Indian Armed Forces a significant edge against the enemy on the battlefield. The versatile helicopter is capable of firing air-to-air and air-to-ground missiles, rockets and front gun aided through fire control radar, which can unleash havoc on the adversary. Being flown by Group Captain Manav Shailu, Vice Admiral, commanding officer 125 Helicopter Squadron. The other members are Group Captain Ashok Kumar, Vice Admiral, Wing Commander Shirin Dharmati, Wing Commander Abhijit Singh, and Wing Commander Praveen Sarah. Presenting the Apache. I'll spread my wings and I will always fly high. I'll do what it takes till I touch the sky. Now coming up, in a short while from now, the Dornier formation. You shall see three Dornier aircraft in big formation. Dornier aircraft is capable of operation from remote places with short and semi-prepared services. The aircraft is used for casualty evacuation and humanitarian relief in remote areas bringing in succor. Dornier aircraft taking part in the formation are equipped with state-of-the-art glass cockpit and produced by Hindustan Aeronautics Limited. Look about the Dornier formation. Recently, it has carried out trial landings at Khorgan, Rajasthan, and Kathnagar, thus enhancing its reach and capability. Formation leader Wing Commander S.K. Kumar, the other captains are Squadron Leader Vikas Kumar and Squadron Leader Abhishek Rishik. Greetings, beauty, and power. Behind the Dornier formation is the Hercules formation, comprising three T-130J Super Hercules aircraft flying in big formation in a short while from now. The Super Hercules is a very versatile tactical transport aircraft optimized for special operations, which has claimed itself for its high altitude operations from Leh and Dol Bay only. The formation will be led by Group Captain B.P. Singh. The formation will be flying at 300 meters above ground level at 350 kilometers per hour. The other two aircraft are Wing Commander Shishir Sukant and Wing Commander HPS Party. Presenting the Hercules C-130J Super Aircraft. As they say, there is no better time than the future side, there is no better time than the air. Behind the Hercules formation is Nathan, the Eye of the Star. Coming all the way to this location for the Pool Port, he is an early warning and control aircraft with state-of-the-art early warning radar and a host of advanced electronic warfare equipment, all indigenously designed and developed by the DRDO, led by Center for Air Officers and Barriers. The aircraft can detect any aircraft with a range of 400 kilometers and can break all five aircraft and destroy it. Presenting for you the Nathan,
Thank you.
का उद्घोष आज यही है। हम रहा हमारा देश आज यही कह रहा है कि हम रहे शीर्ष पर तब तभी जब जब भी हमने खाना है, हम रहे शीर्ष पर तब तभी जब जब भी हमने खाना है। हम वीर कबीर है एक तरफ शिवा है राणा है। हमने हर सच का साथ दिया, निर्बल को थाम उठाया है। सब सुखी रहे या मंत्र जपे वसुधैव कुटुंबकम गाया है। घट घट में अमृत भरा रहे या अमृत मई पहचान रहे। इस सोम चिड़ैया के पंखों की अंत की अबूझ उड़ान रहे। चढ़ रहे तिरंगे का जज्बा जन गण मन का यजमान रहे। जब तक है नील गगन नीला भारत माता का सम्मान रहे। भारत माता का सम्मान रहे। It's been a grand and historical day, a truly memorable day. A day when we realized the formation of the Republic on 26 January 1915 was the first milestone in our march towards realizing the dreams of our people in the aftermath of independence. Men, women and dear children gathered in large numbers alongside the majestic Rajpath, the country ceremonial boulevard, the winter chill not deterring them from participating in the Republic Day parade. For the patriotic fervor bringing the whole country together with a feeling of pride flowing in the heart and mind of every Indian on the planet. अब रास्ते कठिन कहाँ लगते हैं, अब मंजिल दूर नहीं लगती, क्योंकि ये है नया भारत, समर्थ भारत, सिद्धि युक्त भारत। President's bodyguard has been spotted. They are trotting in easy gait towards the salutary dais, looking impressive and majestic, with the pennants fluttering, the glint of the lance and the bronze sword, the wide breeches, the bullion hooks and spurs, all in all looking assured and proud. Commandant, Colonel Luke Kumari, Esquire Gerard, State in Command, the Prince of Rangoon, Sabidi, the Jinwan, and the Salazar Major, Honorary Nesson, Udeep, the Senator, and Esquire Joyce, the Jinju, and the Salazar Major, the Esquire Sultan, the colors being carried by the Sardar, this may have seen. The Commandant President Bodyguard will shortly give the word of command for the national salute. All ladies and gentlemen are requested to rise for the national anthem of India. We were indeed honored to have had as our chief guest, His Excellency Mr. Jair Messias Bolsonaro, the President of the Federative Republic of Brazil, at the Republic Day Parade today. हम हृदय से आभारी हैं माननीय श्री जायर मेसियास बोल्सोनारो, ब्राजील संघीय गणराज्य के राष्ट्रपति आपके, कि आपने हमारा आतिथ्य स्वीकार किया। A symbolic convergence of nations united by the values that our countries attach to their long-standing friendship and strategic partnership. The G20
chief guest shaking hands, bidding farewell to the dignitaries at the presidential enclosure. The President of India and the chief guest escorted by the anti-comms, squadron leader Ankur Pal and Major Conrad Mark D'Souza moving in ceremonial gait, descending the steps of the saluting dais. Accompanied by the Vice President, Sri Venkaiah Naidu, the Prime Minister, Sri Narendra Modi, Defence Minister, Sri Rajnath Singh, Sri Sripad Naik, Minister of State for Defence, and the Chief of Defence Staff, and the three service chiefs, and the Defence Secretary. Maninir Rajtrapati Ji, or माननीय अतिथि अब प्रस्थान कर रहे हैं. सभी गणमान्य महानुभाव सम्माननीय महानुभाव प्रस्थान कर रहे हैं. राजपथ मानो आज पथ बन गया है आगे बढ़ने का, साथ साथ आगे बढ़ने का. अपना शौर्य, अपनी संस्कृति, विकास के रंग, जज्बा समेत कर टीम इंडिया मानव तिरंगे को सलामी देते हुए वादा कर रही हो कि विकासशील देश से विकसित भारत की ओर चलना है. It's been a grand parade that depicted the heart and soul of India. We hold our heads high with pride, confidence, and look ahead with optimism. Maninir Rashtrapati Ji, or Maninir Atithi, Maninir Sri Jayant Messiah Bolsar Ji, ab prasthan kar rahe hain. A sublime and memorable morning, a memorable day, a day that is a reminder of history. A day celebrated with gratitude when India became a child of its destiny. विकसित भारत से अब हमें मिलना है, जड़ों से जुड़े रहना है, सर्वप्रगति के आसमान की ओर बढ़ना है. विश्व हिंदू भारत, महाशक्ति भारत हमारा लक्ष्य है. कदम कदम. और अब माननीय राष्ट्रपति जी और माननीय अतिथि प्रस्थान कर रहे हैं. Presidential bodyguard and motorcade taking the President and the chief guest back towards Rashtrapati Bhavan. The President's bodyguard with the lances lowered trotting towards Rashtrapati Bhavan. Thine the beauty, thine the charm, thine the strength that nerve the arm. Thou art calm of stolen breath, we salute you, Mother India. इतना विशाल देश, इतनी विविधताओं से भरा देश, लोकतंत्र के सूत्र में बंधे ये सभी भारत की सदी बनाने में जुटा हुआ है. स्वतंत्रता के साथ ही उनके सपनों को पूरा करने में लगा हुआ इस सूनी रथ अपने के कारण के शासन. तू ना थकेगा कभी, तू ना मुड़ेगा कभी, तू ना झुकेगा कभी. कर शपथ, कर शपथ, कर शपथ. देशवासियों, चाहते हैं हम देश के रहने जहाँ राष्ट्र विजय हो या राष्ट्रीय समृद्धि बनी, पूरी जनता एक कर एक मन होकर खड़ी हो जाती है. The Prime Minister, seeing of the Honourable Vice President of India, today's day when we take the solemn pledge of working for the welfare of Mother India. Today is also an occasion to refine and rebuild the national character. Today is a day which inspires us to resolve ourselves to lead a life where our character gets further refined and to dedicate ourselves.
light, money, greed, warm greed in our lives will have to be. One denominator, one ethos, one belief, and one prayer.